देसी नुस्खा में आप लोगों को बहुत बहुत स्वागत है। इस समय ठंडी और गर्मी का काफ़ी उतार चढ़ाव का मौसम है और इस समय चाहे बच्चे हों, बूढ़े हो, जवान हो, सबको खांसी आती है। और तो इसीलिए हम एकदम छोटा से आज देसी नुस्खा, जैसे ये है ना, ये पिपरी है और काली मिर्च है और शक्कर है। इसको अभी हम पीसेंगे, जो पिपरी है और काली मिर्च और फिर शक्कर है, इसको हम राब बनाएंगे, दोनों तीनों को मिक्सचर करके। फिर इसको हम किसी को भी चटा सकते हैं, तो बहुत आसानी से लोगों की खांसी दूर हो जाती है। ये शक्कर है और क्योंकि जो मैं अभी काली मिर्च और पिपरी पीसे हूँ ना, तो खाली हम नहीं बना सकते हैं क्योंकि कड़वी बहुत होती है, बच्चे नहीं खा पाएंगे। तो इसमें मैं शक्कर डाल रही हूँ मीठा के लिए। इसमें 1 गिलास पानी डाली रही हूँ और 10 चम्मच शक्कर। देखो यहाँ तक पानी रहा है, तो चूरते चूरते इतना गड्ढा हो गया है। ये जो हमारा ये अब एकदम डोर बंधने लगी, और थोड़ी सी डोर बन जाए तो ये हमारा जो देसी नुस्खा है ना, चीनी और पिपरी और काली मिर्च, अब ये खाने योग तैयार हो। ये हमारा देसी नुस्खा बनके तैयार हो गया। अब इसको हम गैस बंद करते हैं। हम बना रहे थे ना देसी नुस्खा, काली मिर्च और शक्कर, पिपड़ी, तो अब ये चुड़ गया है और इसको हम खोड़िया में पलट रहे हैं। इसमें सब कोई चाट सकता है और तुरंत खांसी ठीक हो जाती है। पहले के जो हमारे बूढ़े बुजुर्ग लोग हैं, दादी अम्मा बहन, तो लोग पहले ज़्यादा दावत होती नहीं थी, ना मेडिकल थे, ना डॉक्टर ज़्यादा थे, और लोगों के पास पहले ज़्यादा पैसा भी नहीं हुआ करता था। तो इसीलिए लोग अपने घर में जो चीज़ें होती थी उसी को बना के अपने बच्चों को खिलाती थी, खुद में खाती थी, और उससे ठीक भी हो जा रहा है। मगर इस समय देसी जितनी हमारी आयुर्वेदिक दवाई है, नुस्खा है, वो लोग एकदम दबे जा रहे हैं। लोग उसका कोई इस्तेमाल नहीं करता, उसमें ज़्यादा पैसा भी नहीं लगता, उसमें एकदम लोग ठीक भी हो जाते हैं और उसमें ज़्यादा दिक्कत भी नहीं होती बनाने में। जैसे तुरंत हमारे घर में सामग्री है, तुरंत बना लो, अब बच्चों को खिला दो या खुद में खा लो, एकदम खांसी ठीक हो जाती है। आप भी ये देसी नुस्खा आप अपने घर में बना सकते हैं। ज़्यादा सामग्री नहीं लगेगी, सिर्फ
5 रुपये 10 रुपये के काली मिर्च अपने घर में रख सकते हो, और शक्कर तो हर घर में है। इसको जो बच्चे के खांसी आए, खुद में खांसी हो तो बना के इसको खा सकते हैं। इसमें कोई ज़्यादा नहीं है, समय भी नहीं लगता। जो हमारा देसी नुस्खा आपको पसंद आए तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना, और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर भेजना कि हम अगले आपको ऐसे देसी नुस्खा दिखाते रहें। खबर लहरिया, आपकी खबर आपकी भाषा।